ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਸੈਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਘੰਟਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਮੈਂ ਫਰਫਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਠਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦਹੀਂ ਵੀ ਮੰਗਵਾਣਾ ਵੇ ਤਾਹਾ ਬੇਟਾ ਤਾਹਾ ਬੇਟਾ ਜੀ ਅੰਮੀ ਬੇਟਾ ਉੱਠ ਜਾ ਨਾ ਸੈਰੀ ਮੈਂ ਸਿਰਫ 1 ਘੰਟਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਮਾਂ ਜੀ ਅੱਛਾ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਸੈਰੀ ਬਣਾਣੇ ਲੱਗੀ ਤਬ ਤੱਕ ਆਪ ਮੂੰਹ ਧੋ ਕੇ ਨਾ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣਾ ਅੱਛਾ ਮਾਂ ਜੀ ਅਭੀ ਤੋ ਘੰਟਾ ਪੜਾ ਹੋਇਆ ਹਾਂ ਹੋਏ ਰਾਤੀ ਨੂੰ ਕਮਰੇ ਚ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ ਪਬਜੀ ਦੇ ਵਾਸਤੋਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸੋਫੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਖੇਡਣ ਲੱਗਾ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਸੋ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰਵਾਹ ਕਿ ਮੈਂ ਦਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ ਬੇਬੀ ਹਾਂ ਹੋਏ ਵੇ ਬਾਤ ਸੁਣ ਲੈ ਮੇਰੀ ਦਹੀਂ ਮੁੱਕ ਜਾਣੀ 1 ਘੰਟਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੈਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਠ ਜਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਫਟਾਫਟ ਮਮਾ ਕੀ ਕਦੇ ਤਾਹ ਭਾਈ ਕੋ ਵੀ ਭੇਜ ਦਿਆ ਕਿ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਕੇ ਲਈ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੈਨੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਹ ਨੂੰ ਕਹਾਂ ਦਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਵਿਚਾਰਾ ਕਮਾਉਂਦਾ ਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਛੋਟਾ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੱਡੇ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕੋ ਸ਼ਰਮ ਨਾ ਡੁੱਬ ਮਾਰ ਉੱਠ ਕੇ ਨਾ ਦਹੀਂ ਲੈ ਮੇਰਾ ਮੀਟਰ ਨਾ ਖਰਾਬ ਕਰੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅੱਛਾ ਯਾਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਤੇ ਆ ਡੱਬਾ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਗਈ ਛਾਪੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਫਕੀਰ ਹੈ ਹੋਰੇ ਆਈ ਸਮਝ अच्छा दूध सोडा आप बनाएंगे और पकौड़े मैं बनाऊंगी नहीं पहले सैरी बना ला उधर घर जाके पकौड़े बाद जो बना ली एक तो तेरी मंगनी करके मैं मुसीबत च आ गया रोज दिहाड़ी फोन एक दिन गल नहीं करेंगे ना कस नहीं चली फौरन तो पहले किचन च पहुंच पड़ना सैरी बनवा आई समझ अच्छा अम्मी मामा मैं दही ले आया हूँ ए भी इतना टाइम लगा दिया दही लेने गए थे कि बनाने गए थे ये पकड़ो जरा खुदा का नाम है सुबह सुबह मेरे सामने ये मनुष्य मुंह ना लेके आया करो सारा दिन मेरा बुरा गुजरता है मुझे तो ऐसे कह रहे हो जैसे शीशे में कभी अपना मुंह नहीं देखा ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤਾਹਾ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿਧਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਸਵੇਰ ਸ਼ਾਮ ਦਿਨ ਰਾਤ ਇੱਕ ਹੀ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੈ ਘੋੜੇ ਵੇਚ ਕੇ ਸੋਏ ਆ ਵਿੱਚ ਗੁੰਦਰੇ ਜਾਈਏ ਅੱਗੇ ਭੈਣ ਕੋ ਬਿਸਤੀ ਕਰਾਈਏ ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵੀ ਕਰਵਾਣੀ ਹੈ ਤੂੰ ਤੇ ਤਾਹਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੱਥ ਧੋ ਕੇ ਪੈ ਗਿਆ ਵੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸਾਫ ਕਰਨਾ ਵੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ ਆਪ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਵੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਕਮਾਉਂਦਾ ਲਿਆ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਖਵਾਉਂਦਾ ਵੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਘਰ ਦੇ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਾਵਾ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਉਣ ਦੇ ਆਵੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਆਣੇ ਭਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਆਪੀ ਨੂੰ ਉਠਾਓ ਤੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਆਓ ਆਈਏਗਾ ਬੋਤਲ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਬੇਗਮ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਉਠਾ ਲੈਣਾ ਨਾਲੇ ਤੂੰ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਕਰਿਆ ਕਰ ਵੱਡਾ ਦੇਰ ਤੋਂ ਗੰਦੀ ਔਲਾਦ ਤਾਹਾ ਪੁੱਤਰ ਜੀ ਅੱਬੂ ਜੀ ਉੱਠ ਜਾ ਯਾਰ ਦਾਨਾ ਹੋ ਚੱਲੀਏ ਨੇ ਤੂੰ ਹਲੇ ਤੱਕ ਸ਼ੈਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉੱਠ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਬਾਹਰ ਆ ਆ ਗਿਆ ਅੱਬੂ ਜੀ ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ ਤਾਹ ਬੇਟਾ ਆਪਕੇ ਲਈ ਔਰ ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮਾਮਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਤਾਹ ਭਾਈ ਚਾਂਦ ਸੇ ਉਤਰੇ ਆ ਹਮ ਵੀ ਇਧਰ ਬੈਠੇ ਆ ਮਰ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਗਏ ਆ ਓਏ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਬਰਾਛਾਂ ਪਾੜ ਦੇਣੀ ਆ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਸਮਝਾਇਆ ਵੱਡਾ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਇਹਨੂੰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਫਜ਼ਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਫਟਾਫਟ ਭਰਾ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪੀਆ ਜ਼ਾਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਤਾਹ ਭਾਈ पानी पिलाना भाई को हम भी बैठे हैं वो भी बैठी है हम सबको भी प्यास लगी है वो कल्ला रह गया प्यासा हूं जमन तेरी आवाज आई ना फेर रखी उठ के नमाज पढ़ के आ चल ता पुत्र दाना शुरू हो गई नमाज पढ़ के जी अब्बा जी चल नहीं फैजा सारे बर्तन चुप किचन च रख मैं नमाज पढ़ने लगी हूं जी ठीक है यार सैरी कर ही लेता हूँ सारा दिन काम भी करना होता है चलो ठीक है शुक्र है टाइम से सैरी कर लिए अब वजू करें नमाज पढ़ें पूरा अमना तू दस तेरा ससुराल सही जा रहा है अम्मी जी आपको पता तो है ससुराल जो है ससुराल ही होता है जो प्यार इधर मिलता है वहाँ तो ना मिल सकता आप ही खुदा का खौफ करो ऐसी बातें करके मुझे डराओ ना अगली बारी मेरी है ओहो बात वो नहीं है मेरे कहने का मतलब ये है अगले बंदे जितना मर्जी अच्छे हो लेकिन अपने घर की तो याद आती है ना तुसी दोवें मेरी गल सुनो जेहड़ी सस हुंदी है ना वो भी मां दे नाल दी हुंदी है जे तुसी इहनूं मां समझ के प्यार करोगे ना वो भी तुहानूं धीआं वांग प्यार करेगी मैं भी ते किसे दी सस बनना वे ते इसलिए मैं अपनी धीआं नूं इही सिखावांगी कि अपनी सस नूं मां समझना आई समझ नाले मैनूं इह दस्सो अफ्तारी दा की प्लान है अम्मी आज ना कुछ अच्छा सा बनाइएगा वैसे भी बड़ी देर हो गई आपके हाथ में कुछ खाया ही नहीं है अम्मी एक काम करते हैं रोल बना लेते हैं समोसे बना लेते हैं नगेट्स बना लेते हैं और कुछ सामान भाई से मंगवा लेंगे हाँ ये सब ठीक है लेकिन अम्मी ऐसा करती हूँ कल ना मैं बिरयानी बनाऊंगी आपको बताना ताहा भाई को मेरे हाथ की बिरयानी कितनी पसंद है हाय तिये तू तो मेरा दिल खुश कर
कर दिता है। तेन पता भी मैं उस मुंडे की बड़ी फिक्र रही है, बेचारा सारा दिन बार काम करता है, इन्नी मेहनत करता है। चलो भी खुश होगा, उन्होंने पता लगना जो तू आई है उन्हें तेन वेख ही खुश होना, सारी थकावट लत जानी है। लो जी हो गई है भाई की तारीफ स्टार्ट, अम्मी कम थी जो तुम भी आ गई हो। फायदा तुम्हें बड़ी बातें आ रही हैं, जब तुम्हारी शादी होगी ना लग पता जाएगा कि बहन भी का प्यार होता क्या है। अच्छा अच्छा हूँ लड़न ना भाई अगे, चल उठ के मैं अवतार बनवा, थोड़ा जा टाइम रह गया मगर। हाँ चलो मैं भी आती हूँ आपके साथ। आम ना भाई आराम नाल, सोरे भी काम ही करनी है ना, कोई गाड़ी इतनी नहीं करेंगे, एक दिन तो कुछ नहीं होगा। चल उठ तू। अम्मी आपको सिर्फ भाई और आप ही से प्यार है, हम छोटों की जैसे कोई वैल्यू ही नहीं है। मुझे बुला लीजिएगा। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ताहा भाई मैं आपको बता रहा हूँ iPhone 16 आना ना सितंबर में। अच्छा मुझे इस दफा वही चाहिए, मुझे नहीं पता है। हाँ जी हाँ जी हो जाएगा, कोई मसला नहीं बच्चों। और भाई जान मुझे डॉलरों में ईदी चाहिए, डॉलरों में पाकिस्तानी रुपये नहीं चलने अब। हाँ हाँ कोई मसला नहीं है, परेशान ना हो, आप लोगों की ईदी आपको मिल जाएगी। फायदा एक चीज नोट करना, इस अफ्तारी में सबसे ज्यादा चीजें ना भाई को मिलनी है। सिर्फ भाई को नहीं आप ही को भी, इस घर में सबसे ज्यादा नाइंसाफी हम दोनों के साथ होती है। तो और क्या, हम दोनों को तो ऐसे जैसे रूढ़ी से उठाया हुआ है इन्होंने। बच्चियों मेरी गल सुनो, बाहर आइयो, उतार का टाइम हो गया। हाजी साहब तुम भी बाहर आइयो। अगे हो गए आमना आइया तुम ही। ठीक है फिर अम्मी बुला रही, बाद में बात करती हूँ आपसे। चल तू भी फाड़ा रोज तो रख नहीं खोल तो लै। अच्छा हूँ मेरी गल सुनो सारे कान खोल के, ए बी दो नगट्स एक रोल एक समोसा तेरा है, ताहा तेरे चार समोसे दो नगट्स दो रोल। हाँ फायदा क्या कहा था मैंने तुम्हें। हाँ अभी मैं सब देख रही हूँ, मैं ऐसा नाइंसाफी हो रही है। और तुसी की अफतारी टाइम बच्चियां लिए हरकत कर रहे हो, ये रहमता का टाइम होता है, मनुष्य ना बुलाओ अफतारी करो ध्यान। आफरी ना हूँ तुहाडे दोवां दे उत्ते, माँ प्यो बस दलील करना, पहले मैंने एक गल तो दसो तुसी उन्होंने बराबरी करन तुहाडा की तुक बनता वे, वो वड्डे ने तुसी छोटे हो, जो तुहाडी उम्र दे विच सी ना उन्हां तों भी इंज सारे काम कराए ने, उदों तुसी बड्डा ते पे रहिंदे हो, उदों तुसी ही बोले कि हमें काम क्यों नहीं बोल रहे, वो काम कर रहे हैं। हूँ जो मैं तुम्हें काम करनी है तो जो बैठ के पेने तो हूँ मसले होते हैं। मेरी कान खोल के गल सुन, ए बी पुत्र ए गल्ला ठीक नहीं होंदिया, वो बाहर जाता सारा कमा घर की जिम्मेदारी चुकी है, हूँ घर के सारे काम भी वो करे तो फिर तू की करना वे। तू मैं एक गल तो दस, तेरी भैन हूँ पराए घर छुड़ गई है, हूँ वह घर ऐ नहीं है, वह घर हूँ वो लवे, वो इतने आँधी कदी कदार वो खिदमत करना साडा फर्ज है। माँ प्यो ना कभी भी बच्चों से फर्क नहीं करते हैं, मैंने पता वे कि जे काम मैं तेरे को करा रही है जी जिम्मेदारी उन्हें पाई है दोवी बराबर ने, मैं जो फर्क पाना हूँ तो माँ नहीं होंगी जी फर्क पाती है, माँ तो अपने ढिड चो कट के अपनी लाज में खवा देती है। तुम्हें लगता है घोरे मैं थोड़े तो जुलम करनी हाँ, ना तुम थोड़े दिनों तक बाहर टुट जाना तो वीजा आ गया, फिर तुम्हें पता लगना वे कि दुख होंगे मामा ने भेजी ने अपनी जवान लाता बाहर भेजी होगी थोड़ा इतने जाना में सारे दुख तो मेरे हाथ से ने। और बगैर तो तुम्हें जरा शर्म यहाँ नहीं है, मेरी बेगम ने रुआत आज हर टाइम लड़न का मौका लभ दौ उन्होंने। बेगम जी तुम क्यों गल गल तो इमोशनल हो जाते हो, वेखो ना साडा शहजादा पुत्र साढ़े कोल, चलो मूड ठीक करो अफतारी करो ध्यान। जी सर बस आपकी शीट ही रेडी करूँ, बस वो जैसी रेडी होती है आपको मैं सेंड कर दूंगा। सर वो अजान हो गई है, मैं ज़रा अपनी इफ्तारी ले आऊँ। हाँ जी इधर ही ले आऊँगा, टेंशन ना लें, आपका काम आपको आज मिल जाएगा। हाँ जी मैं आज के दिन के गुजारा हो जाएगा। जी सर आई एम बैक।